आज तो बहुत देर हो गई, मुझे जल्दी जल्दी घर जाना होगा। जाने वह शिमला आई या नहीं काम पर, जल्दी जाकर देखती हूँ। टुन्नी भी आ गई होगी पाठशाला से। बड़ा ही गहरा जंगल है। चुन्नी मौसी अपने घर की तरफ जल्दी जल्दी जा रही है। हे प्रभु, बहुत ठंड भी शुरू हो गई है। हे प्रभु, किसी तरह घर तो मैं पहुंच गई। अयो शिमला, शिमला, ये तो नहीं सुनने वाली। अंदर जाकर देखती हूँ, पानी की बाल्टी बाहर ही छोड़ दी कल मोही ने। शिमला, अरे ओ शिमला, कहाँ मर गई? मेरी आवाज़ नहीं सुन रही क्या? इतने में शिमला भी दौड़ती हुई आती है। क्या हुआ मौसी, क्यों चिल्ला रही हैं? आती ही मैं तो रसोई में काम कर रही थी। खाना बनाया है तुम्हारे लिए, आज मैंने खिचड़ी बनाई थी। नास पीटी, खिचड़ी के अलावा भी कुछ बनाना जानती है क्या तू? अरे मौसी, मुंह में दांत तो है नहीं, कुछ और क्या खाओगी? खिचड़ी दलिया खा लिया करो ना चुपचाप। जब देखो कुछ ना कुछ बोलती रहती हो। ज़्यादा जबान ना चला तू, जबान खींच कर हाथ में रख दूंगी तेरे, समझ गई? और हाँ, वह टुन्नी कहाँ है? दिखाई नहीं दे रही। अरे मौसी, वह पाठशाला से आई थी, बस्ता रखते ही खेलने चली गई। कुछ खा कर भी गई है या ऐसे ही निकाल दिया मेरी टुन्नी को? अरे ओ शिमला, अच्छे से काम किया कर तू। जा टुन्नी को देख कर ला जरा। ठीक है मौसी, जाती हूँ। टुन्नी, अरे ओ टुन्नी, कहाँ रह गई? दादी माँ बुला रही है। अब मैं भी यह थैला अंदर रख कर आती हूँ, बड़ा भारी है। जाने कहाँ चली गई यह लड़की। अब इसकी दादी माँ मेरा दिमाग खाती रहेगी। मुझे पता है, उस कलमोही से मिलने गई होगी। यहाँ टुन्नी कोकिला मौसी का इंतजार कर रही है। अरे ओ टुन्नी, यहाँ खड़ी है, उस कलमोही की राह देख रही है। वहाँ तेरी दादी माँ ने घर सर पर उठा रखा है। चल जल्दी से घर चल, जाकर खिचड़ी खा ले। वह काली ना आने वाली तुझसे मिलने, जा। दादी माँ नाराज हो रही थी मुझ पर। हे भगवान, नाम लेते ही ये कलमोही आ ही गई। शिमला बहन, हर समय यह कड़वे वचन ना बोला करो। मैं तो टुन्नी को नदी पर लेकर जा रही थी। मैं कपड़े धोने जा रही हूँ नदी पर, वहीं आम के बगीचे से आम खिलाऊंगी। सुन ले टुन्नी, कहीं ना जाने इसके साथ यह नदी पर गई तो नदी का पानी भी काला हो जाएगा। क्या करने जा रही है? सारा पानी काला करेगी क्या कलमोही? तुम हर समय क्यों मुझे कुछ ना कुछ बुरा भला कहती रहती हो? मैंने क्या बिगाड़ा है आखिर? हे प्रभु, मेरा रंग काला क्यों बनाया तुमने? मेरी बहन जरा भी इज्जत नहीं करती मेरी। मैं जा रही हूँ। हे प्रभु, मुझे इतनी काली क्यों बनाया? कोकिला काकी, आप रोइएगा नहीं, आप जाइए नदी पर। मैं फिर कभी जाऊंगी आपके साथ बाग में आम खाने। अभी दादी माँ मुझे बुला रही हैं। और हाँ, शिमला काकी की शिकायत भी तो लगानी है। ठीक है टुन्नी, मैं जा रही हूँ। जल्दी चल टुन्नी, यह काली तुझे भी काली कर देगी। देखा देखा टुन्नी, कितनी बुरी है मेरी बहन। हे प्रभु, मुझे इतनी काली क्यों बनाया तुमने? मैंने क्या बिगाड़ा था तुम्हारा? सब मुझे काली काली कहते हैं। मैं इस नदी में नहा भी नहीं सकती, क्योंकि नदी का पानी काला हो जाएगा। हे प्रभु, मुझे इतनी काली क्यों बनाया? लगता है कोई रो रहा है। सुनहरी मछली कोकिला की आवाज़ सुनकर बाहर निकल कर आती है। लगता है किसी को मेरी ज़रूरत है। क्या हुआ? मैं सुनहरी मछली हूँ, कोकिला तो रो क्यों रही है? मैं क्या बताऊँ सुनहरी मछली, मैं इतनी काली हूँ, सब मुझे काली काली कहकर चिढ़ाते हैं हर समय।
अब भगवान ने मुझे काली बनाया है तो इसमें मेरा क्या दोष है? तुम रोना बंद करो कोकिला, तुम बहुत अच्छी हो। आओ, तुम इस नदी में आओ और एक डुबकी लगाओ, तुम्हारा रंग बहुत सुंदर गोरा हो जाएगा। नहीं नहीं, मैं नहीं आऊंगी, नदी का पानी भी काला हो जाएगा, सब ऐसा कहते हैं। नहीं, तुम मेरी बात का यकीन करो कोकिला, ऐसा कुछ नहीं होगा। आओ, तुम नदी में आ जाओ। धन्यवाद सुनहरी मछली, तुम बहुत अच्छी हो, तुम सचमुच बहुत अच्छी हो। मेरी बहन मुझसे बहुत नफरत करती है मेरे काले रंग के कारण। हे प्रभु, मुझे भी गोरा बना दो। मेरी बहन बहुत नफरत करती है मुझसे, शायद फिर वह मुझसे नफरत ना करे। आओ, जल्दी आओ, तुम नदी में डुबकी लगाओ। आ जाओ कोकिला, मेरे पास आओ। ठीक है सुनहरी मछली, मैं आ रही हूँ। अरे कितने सुंदर कमल के फूल हैं। कोकिला नदी में डुबकी लगाती है और जैसे ही वह नदी में डुबकी लगाकर बाहर निकलती है तो उसका रंग बहुत सुंदर गोरा हो जाता है। कोकिला खुद को देखती है और वह नदी से बाहर आती है। धन्यवाद सुनहरी मछली, धन्यवाद। तुम कहाँ चली गई? सुनहरी मछली पानी के अंदर चली जाती है। इधर टुन्नी दादी से शिकायत लगा रही है। दादी माँ, समझा लो इस शिमला को, मेरी कोकिला काकी को बुरा भला कहती है, हमेशा उसे काली काली कहकर चिढ़ाती रहती है। क्या समझा लो टुन्नी इसे? आ तो मेरे पास कंबल में बैठ। शिमला, अरे ओ शिमला, कहाँ मर गई? क्यों बेचारी कोकिला को काली काली कहती है? लाज नहीं आती तुझे? इतने में कोकिला भी टुन्नी के घर आ जाती है। टुन्नी, टुन्नी, लगता है कोकिला काकी आई हैं। दादी माँ, आ जा कोकिला, हम अंदर बैठे हैं। देखिए देखिए मौसी, मैं नदी पर गई थी, सुनहरी मछली ने मुझे कितना गोरा और सुंदर बना दिया। देखिए वह एक चमत्कारी मछली है। अरे ओ कोकिला, कितनी सुंदर लग रही है तू। अरे राम जी, यह क्या हुआ? कल मोही तुझे नदी पर नहाकर गोरी हो गई क्या? मैं भी जा रही हूँ नदी पर। मौसी, मैं जा रही हूँ नदी पर नहाने, मुझे भी कोकिला जैसे गोरा और सुंदर बनना है। यह कल मोही तो अपना सारा कालापन नदी पर ही धो आई। मैं जा रही हूँ, क्षमा करना मुझे। इसी कल मोही से करवा लीजिए आप काम, मुझे फुर्सत ना है अब। ऐसा कहकर शिमला दौड़ती हुई नदी की तरफ जाती है। मैं आ रही हूँ सुनहरी मछली, मैं आ रही हूँ, इस कल मोही से भी ज़्यादा सुंदर हो जाऊँगी मैं। अरे कितनी मूर्ख है यह। मूर्ख ना हूँ मैं इस कल मोही से भी ज़्यादा सुंदर होकर आऊँगी। ला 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 ला, सुनहरी मछली मैं आ रही हूँ। सुनहरी मछली जल्दी से बाहर निकल, मुझे भी गोरा बना दे कोकिला की तरह। अरे कहाँ मर गई यह सुनहरी मछली? क्या हुआ? तू तो पहले से ही गोरी है, बस तेरा दिल काला है। इस नदी में डुबकी लगाने की गलती मत करना, नहीं तो पछताएगी। तेरे काले दिल को कोई साफ नहीं कर सकता। शरीर का काला रंग तो गोरा हो सकता है, तेरा तो मन ही काला है। चुप रह तू नहीं कहेगी तो क्या मैं नदी में डुबकी ना लगाऊंगी? मैं तो नदी में डुबकी लगाऊंगी। कोकिला नदी के अंदर चली जाती है और वह नदी में डुबकी लगाकर जैसे ही बाहर निकलती है तो उसका रंग एकदम काला हो जाता है। वह खुद को देखती है। हे भगवान, ये क्या हो गया? हा, हा, हा। सुनहरी मछली, मुझे क्षमा कर दो। यह तुम्हारे बुरे कर्मों की सजा है, अब तो ठीक नहीं हो सकती। मुझे क्षमा कर दो सुनहरी मछली, कृपया क्षमा कर दो। अब मैं किसी का मजाक नहीं उड़ाऊंगी। मुझे दया आ रही है तुम पर, परंतु मैं 1 महीने तक तुम्हें ठीक नहीं कर सकती। 30 दिन के बाद फिर से इस नदी पर आना तुम, तब
मुझसे बुरा भला कहती थी। अब जाओ यहाँ से। ऐसा कहकर सुनहरी मछली पानी के अंदर चली जाती है। अब शिमला को एहसास हो चुका था कि उसे अपनी बहन का दिल नहीं दुखाना चाहिए था, परंतु अब उसे 30 दिन तक इसी तरह रहना होगा। यही उसके किए की सजा है।